नमस्कार दोस्तों, चलिए आप लोग को शिव जी जेसीबी लवर में आपका स्वागत है। और थोड़ा देखिए मशीन का लोकेशन जो कैसे नीचे अप डाउन हो रही है। और ये पिलर को भी देखिए, पिलर को उठाकर कहीं पर ले जा रहे हैं शिव जी। बहुत ध्यान से मशीन चला रहे हैं और थोड़ा रिस्क तो है इस काम में। देखते हैं कैसे ऑपरेट कर रहे हैं, थोड़ा देख लीजिए। देखिए कितना अच्छा से नीचे रख रहे हैं।